Dear students, I am going to discuss the poem that is Wrinkles, which is actually written by Shivnath in Dogri language as Juhriyan, but it is translated into English by Arvind and titled as Wrinkles. As we know, mothers make infinite sacrifices for their children, including even giving up all they possess. The toll of such sacrifice is heavy. Children need to appreciate and reciprocate motherly love. This poem relates the sacrifices a woman makes while on the path of motherhood. अब क्या बता रहा है कि इस पोएम में जो है ऑथर बताता है किस तरह से एक लड़की जो है वो माँ बनते बनते जो है अपनी सारी ज़िंदगी को कुर्बान कर देती है और कैसे कैसे वो किस किस मुश्किलात से दो चार होती है या क्या क्या उसको सामना करना पड़ता है। यहाँ पे बता रहा है रिंकल्स के बारे में, और रिंकल्स जो है उसने टाइटल रखा है, इसका टाइटल जो है वो क्या होता है, जुहरियाँ। मीनिंग जो है रिंकल्स का जुहरियाँ। जब एक औरत बूढ़ी हो जाती है, बूढ़ी होती है, तो उसके मुंह पे या उसके चेहरे पे जो है वो जुहरियाँ पड़ना स्टार्ट हो जाती है। तो देखो यहाँ पे कहता है कि माई मदर, आते हैं पोएम पे, कहता है माई मदर, मेरी माँ, मेकिंग बोल्ड टुडे, करते हुए आज हिम्मत। कहता है आई बिगिन टू काउंट रिंकल्स ऑन योर फेस, मैंने शुरू की गिनना तुम्हारे चेहरे पर पड़ी जुहरियों को। ठीक है, अब कहता है आगे, तुम्हारे चेहरे की जुहरियों को गिनना मैंने शुरू किया और ये मैंने हिम्मत कर की, ये मैंने आज बहुत बड़ी हिम्मत की मेरी माँ। कहता है वन रिंकल, एक जुहरी, ऑफ द टाइम, उस वक्त की है क्या, व्हेन योर फादर अपरूटेड यू, जब तुम्हारे बाप ने अपरूटेड, तुम्हें जड़ से उखाड़ दिया था। कहाँ से उखाड़ा था अब जड़ से, फ्रॉम द कोर्टयार्ड ऑफ, फ्रॉम द बैकयार्ड ऑफ हिज हाउस टू प्लांट यू इन द कोर्टयार्ड ऑफ अदर्स। कहता है जब तुम्हारे बाप ने तुम्हें क्या उखाड़ दिया था आंगन से, अपने आंगन से, अपने घर के आंगन से, और लगा लिया था किसी दूसरे के घर के आंगन में। ठीक है, किसी दूसरे के घर के आंगन में लगा लिया था। इसका मतलब जब शादी हो गई थी तो लड़की को बाप ने अपने घर से निकाल के किसी दूसरे के हाथ में दे दिया था। एक रिंकल, एक जुहरी जो है उस वक्त की है जब तुम्हें तुम्हारे बाप ने अलग किया था या तुम्हारी शादी की थी। अब कहता है वन रिंकल, एक रिंकल उस वक्त की है, ऑफ दैट टाइम, उस वक्त की है। कहता है व्हेन आई नॉरिश्ड माई सेल्फ ऑन योर ब्लड एंड ग्रीव इन योर वोम। कहता है जब मैं क्या है, एक जुहरी उस वक्त की है जब मैंने परवरिश की खुद की, अपने आप की, तुम्हारे खून से, ऑन योर ब्लड, तुम्हारे खून पे, तुम्हारे खून से, एंड ग्रीव, और पला बड़ा, इन योर वोम, तुम्हारी कोख में, तुम्हारी पेट में। ठीक है, कहता है एनदर रिंकल्स, एक और जुहरियाँ। ठीक है, एनदर रिंकल्स, एक और जुहरियाँ, बाकी जुहरियाँ, व्हेन आई सक्कल्ड, ठीक है, व्हेन आई सक्ड फ्रॉम योर ब्रेस्ट द कॉमलीनेस ऑफ योर फेस। कहता है और एक और जुहरी, जब पिया मैंने तुम्हारी छाती से तुम्हारी दिलकशी को, यानी कि तुम्हारी छाती से पिया, जब मैंने दूध पिया तो तुम्हारे चेहरे की दिलकशी को पी रहा था। कॉमलीनेस ऑफ योर फेस, कहता है तुम्हारे चेहरे की जो दिलकशी थी वो ख़त्म की मैंने, क्या, तुम्हारी छाती से दूध पीकर। उसके बाद बता रहा है स्टिल एनदर रिंकल व्हेन अ गर्ल टुक मी अवे फ्रॉम यू। लेकिन जब बच्चा शादी करता है तो उस वक्त की वो बता रहा है। कहता है एक और जुहरी, तुम्हारे चेहरे की एक और जुहरी उस वक्त की है, व्हेन ए गर्ल, जब एक लड़की टेक मी अवे, मुझे दूर ले गई, फ्रॉम यू, तुमसे। ठीक है, तो एक जुहरी किस वक्त की है, जब आपकी बहू मुझे आपसे दूर लेकर गई, उस वक्त की है। फिर कहता है आगे मदर, माई मदर, टेकिंग कोरेज इन माई हैंड्स टुडे, आई एम सीकिंग अंडर द स्किन ऑफ योर रिंकल्स ए गर्ल। ठीक है, माँ क्या बता रहा है, माँ, मेरी माँ, लेकर हिम्मत, टेकिंग कोरेज, लेकर मैं आज हिम्मत, मैं इन माई हैंड्स, अपने हाथों में आज क्या कर रहा हूँ, आई एम सीकिंग,
मैं ढूंढ रहा हूँ अंडर द स्किन ऑफ रिंकल्स, कहता है तुम्हारी झुर्रियों के जिल्द के नीचे किसको ढूंढ रहा हूँ? एक गर्ल, एक लड़की को, जो ये झुर्रियों भरा चेहरा कभी एक साफ शफाफ चेहरा होता था, जो एक लड़कियों वाला चेहरा होता था, एक लड़की का चेहरा होता था, उस चेहरे को मैं इन झुर्रियों के नीचे से क्या करता हूँ? हिम्मत करके आज ढूंढ रहा हूँ। अब बता रहा है, कहता है कि हु वॉज सुप्रेस्ड, हु वॉज सुप्रेस्ड। अब इस गर्ल के लिए यहाँ पे हु दिया है, हु वॉज सुप्रेस्ड, जिस लड़की को क्या किया गया था? दबाया गया था, या जिस लड़की को जो दबाई, एक लड़की जो दबाई गई थी। हु सेलिब्रेटेड रेज्ड फेस्टिवल, जो मनाती थी राधे का त्यौहार, विद फॉन्डनेस, बहुत शौक से। हु वेंट टू द तवी, जो गई थी, जो जाती थी तवी पर, टू इमेंस रेड सीडलिंग्स, डुबोने को, क्या? राडे के उन बीजों को, ठीक है। एंड बाथ ड्यूरिंग द नवरात्रास, और नवरात्रों के दौरान नहाने को। हु प्लेड हॉप स्पॉच, कहता है जो खेलती थी, क्या? हॉप स्पॉच, यानी स्टापो बोलते हैं उसको। और उसके बाद कहता है द गेम ऑफ द पेबल्स, जो खेला करती थी। कौन सा खेल? कंकरियों वाला खेल। पेबल्स, गेम ऑफ पेबल्स, जो खेला करती थी। कौन सा खेल? कंकरियों वाला खेल। कहता है कि मैं उस लड़की को क्या करता हूँ? देखता हूँ तुम्हारी झुर्रियों के अंदर, जिस लड़की को मतलब ओप्रेस किया गया था, सप्रेस्ड किया गया था, जो राधे का त्यौहार मनाती थी, जो तवी पे जाती थी उन बीजों को डुबोने के लिए, जो कंकरियों के खेल के साथ या हॉप स्पॉच जो है वो ये खेल खेला करती थी, तो उस लड़की को मैं ढूंढ रहा हूँ आपकी इन झुर्रियों के नीचे। आई विल ब्रिंग फॉर यू एवरीथिंग। अब ये बता रहा है, बेटा अपनी माँ से बता रहा है, आई विल ब्रिंग फॉर यू, आई विल ब्रिंग फॉर यू, सब कुछ मैं ला कर दूंगा, मैं लाऊंगा तुम्हारे लिए। मैं आई विल ब्रिंग यू, मैं लाऊंगा तुम्हारे लिए, एवरीथिंग, सब कुछ। रेड कलर्स फॉर रेड, कहता है रंग राधे के लिए, ठीक है, राधे के लिए रंग लाऊंगा। टेंसिल फॉर यूर दुपट्टा, और गोटा, टेंसिल होता है गोटा, गोटा लाऊंगा तुम्हारे दुपट्टे के लिए। कलरफुल पेबल्स, और रंग बिरंगे कंकर लाऊंगा, या रंग बिरंगे कंकरियाँ लाऊंगा। फॉर अक्रॉस द तवी, तो नदी के उस पार से, ठीक है। बिकम दैट गर्ल मदर, लेकिन बन जाओ ना वही लड़की माँ, सिर्फ क्या है? फॉर वन डे, फॉर जस्ट फॉर अ डे, वो यहाँ पे नहीं लिखा गया, सॉरी, यहाँ पे लिख लेना अब, जस्ट फॉर अ डे। यहाँ से एक लाइन लास्ट पे है, या अपनी बुक्स पे देख लीजिएगा, तो वहाँ पे है कि क्या बता रहा है आखिर पे? कहता है कि सिर्फ एक दिन के लिए माँ तुम क्या बन जाओ? एक लड़की बन जाओ, तो मैं तुम्हारी क्या कर लूँगा? तुम्हारे लिए सब कुछ लेकर आऊँगा, जो भी तुम्हें चाहे, चाहे राधे के रंग होंगे, चाहे तुम्हारे दुपट्टे के लिए गोटा हो, या फिर क्या हो, रंग बिरंगे कंकरियाँ हों, जिसके तुम क्या लड़की जब थे तो तब जब आप क्या करते थे, उनके फॉन्डनेस थी, उनकी शौकीन थी, उनकी शौक रखती थी, वो सब लाऊंगा, लेकिन तो एक बार जो है एक दिन के लिए क्या बन जा, एक दिन के लिए तो लड़की बन जा। यहाँ पे सॉरी, जस्ट फॉर वन डे देख लेना, ठीक है। थैंक्स एंड हैव अ नाइस डे।